Yeah, I'm a YouTuber and make your video very well, yeah? So what channel is that? It's a Desi Log. How are you, man? Yes, brother. How are you? You good, man? Where you from? I'm from Kurdistan, brother. Pakistan. Yes. Very nice of you, man. Nice. Assalamualaikum. Welcome to my YouTube channel Facebook पे देसी लोग की उम्मीद करना सारे ठीक ठाक हो सन अपनी वीडियो ना गाज दरूदो सलाम नाल इस साइड जनाब देख सकने हो क्लीन हो रही है गड्डी वॉश हो रही है तो सबसे पहले अपनी वीडियो ना गाज दरूदो सलाम नाल अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद बारिक वसल्लम भाई यार ने थोड़ा आगे करो तो मैं गड्डी जेडी खलाई ना उसका एक वो मैं खलाई है बिल मैं अंदर बढ़िया तो मैं जड़ा ना गड्डी मैं अंदर इस वजह से बढ़िया कि आगे पीछे करनी होनी तो भाई यार लगे तो बैक साइड पर तक सकने बाहर लगे जनाब तो इधर है कार को वाश बेहतरीन किस्म नहीं जनाब इस टाइम सफाई हो रही है अंदर ये उन्होंने कोई पूछने है कि केड़ी साइड ने केड़ी जगह से आए तो बाकी ना रेट भी बड़ा मुनासिब है 7 पाउंड लेकिन स्मॉल जी कार है उसने 6 पाउंड मीडियम ने 7 पाउंड 4x4 ने 8 पाउंड वॉश एंड ड्राई करवासा क्योंकि बाहर जो बहुत गंदी हुई थी इस वजह से वॉश एंड ड्राई करवासा बाकी और कुछ भी ना कराना तो बाकी पीछे भी तक सकते लैन लगी गड्डियां ने पीछे भी इंतजार करने पे तो इन्हों को रश भी बहुत है इन्होंने ना रेट भी मुनासिब है तो दूसरी गल है कि इन्हें ना जरा ना रश भी कोनी और रश भी बहुत और जनाब दूसरी गल ये है कि अवाम भी जरा ना काफ़ी ज़्यादा बंदे बहुत ज़्यादा ने अब मारना पे प्रेशर है पता नहीं केड़ा प्रेशर मारना पे पूरी गड्डी भरी है डिस्प्रेशर है तक मिगी तो कुछ भी नहीं बाहरों नज़र इशना पे अंदरों बल्कि बाहर क्या हो रहा क्या नहीं हो रहा लेकिन मैं अंदर ही बढ़िया तक सकूँ जनाब बाकी कोई ऑयल वगैरह भी लाना पे माड़े ख्याल ही मिगी बाहर जुलिया देखिए क्या सीन हो रहा वो बेहतरीन नज़र आ सी क्योंकि इतों मिगी कुछ खास नज़र नहीं इशना पे क्या हो रहा दोनों की दसने हैं कंप्लीट वॉश किस तरह होनी है और आज की करने पे नाल नाल टुडे इज़ वेरी नाइस वेदर जनाब सूरज निकलता बड़ा नाइस किस्म ना और ठंड को नहीं लगनी भी इस टाइम बिल्कुल जड़ा ना आन भाई हाउ आर यू वेयर यू फ्रॉम I'm from Kurdistan, brother. Kurdistan, very nice guy, and every person I tell you, request you, come to this guy. This is Thank you very much. what's the name of your shop? The White Heart. The White Heart, Janab, Zabardast. And tell them where it is, in which side, where it is, location. This is nothing. Yeah, I'm a YouTuber. And make your video very well, yeah. तो रेट मैंने कि रेट ज़रा मुनासिब करा तो रेट लिखा ने द वाइट एंड शॉर्ट्स बड़ी ज़बरदस्त गड्डी लगे है जनाब ठीक है नवाले पे बड़ा उस साइड पर हैंड वॉश भी हो रहा है बड़ा नाइस किस्म ना व्हाट इज दिस कर रहे हैं How are you, brother? Good, yeah. I will, brother. I will promotion you, man. Yeah. Very nice guy है जनाब स्पेशल जेड़े आए कुर्दिस्तान से I think so. बड़ी नाइस किस्म की क्लीनिंग कर रहे थे किस्म बैक साइड पर बड़ी नाइस किस्म की क्लीनिंग हो रही है Brother, yes. Do very nicely, yeah. I will promote yourself and everybody tell you come to this side, please. Yes, सबको आना चाहिए वैसे बहुत ही ज़बरदस्त साइड है कि यहाँ पे ये है आप मैं अगर बताऊँ तो डरबी रोड दी वाइट हार्ट अगर जो भी हमें सुन रहा है तो ये कुर्दिस्तान वाले बड़े ज़बरदस्त जो है ना वो क्लीनिंग करते हैं अभी ये देख सकते हैं आप वो मशीन के साथ वो कर रहे हैं तो थोड़ी थोड़ी उर्दू में मैं इसमें मिक्स करूँगा क्योंकि कुछ जो मेरे दोस्त हैं वो उर्दू सुनते हैं इस वजह से काफ़ी जो है ना फीडबैक आ रहा है कि उर्दू में कुछ वीडियो बनाएं तो आज जो वीडियो है वो स्पेशल उर्दू में होगी और ये मैं आपको ओए हो गड्डी जनाब किस तरह चमका रहे हैं एक बारी हैं
very well, very well, very well. Nice, nice, nice. Very nice, brother. बाकी तक ही सकनो पीछे लाइन लगी गड्डियां नहीं वो एंड तक जनाब गड्डियां इस टाइम जनाब। बाकी इधर जड़ा वो हैंड वॉश वाले सिस्टम चल रहा है इस टाइम जनाब। तक सकनो गड्डी ना बिल्कुल ज़बरदस्त क्लीन हो रही है और टायरा के सही जड़ा ना क्लीन कर रहे हैं, सही ओके कर रहे हैं, ज़बरदस्त। बहुत गंदी हुई थी, मैं क्या एक बार नहाली की नहीं ऐसी सही। बाकी जनाब तो कि दसा ये वीक पूरे वीक है जी हैंड कार वॉश जनाब होल ऑफ द वीक है ना। सिस्टम रखा बड़ा ज़बरदस्त, गर्म पानी भी रखा है ताकि सकने धुआं निकला हुआ गर्म पानी में। बाकी अगर तुम की व्यू करवा जनाब इस साइड ना जनाब रोड जा रही है कि साइड दी वाइट हार्ट ये डरबी रोड है जनाब। तो ए जड़ी है नोटिंगम वाली मैन जड़ी है ना सिटी की साइड जा रही है रोड, बड़ी नाइस किस्म है जनाब। बाकी ही साइड आई थिंक सो इन्होंने पार्किंग है। गड्डी बड़ी नाइस चमकाई ने जी, ये तक सकने बड़ी ज़बरदस्त टायर शायर बिल्कुल ओके करी उठे ने। टायर बहुत लगने रहे तक सकने जनाब। इतने पता नहीं की कह रहे जनाब कुर्दिस्तान वाले, इन्हें को पूछने क्या कह रहे। Han bhai, I'm looking, you are looking Han. You know Han? What's that, brother? What's that? This is a YouTube channel. No, what channel is that? It's a Desi Log. How are you, man? Yes, brother. How are you? You good, man? Where are you from? I'm from Kurdistan, brother. Kurdistan. Yes. Very nice of you, man. Nice Thank of you, so man. much. Hello, brother. How are you? बहुत फ्रेंडली है जनाब, सारे तक जबरदस्त बड़ी नाइस। या How long you have been working here, brother? In this car wash? Yeah. 1 year. 1 year he is working here, man. Bada zabardast. You have a good experience, yeah? Of course, brother. Very well, yeah. I see too many guys are working on yeah. That's a good job, man. Not bad. Very nice, you know. Never done nothing, brother. You get more than 100 cars in a day, man. Oh, yes. Oh, yes. Absolutely, yeah. Oh, yes. Would you love that? What you say in Kurdistan, yeah. What? Yes. How are you? What you say? Choni in Bashi. Kurdistan? Choni Bashi. Hello, Choni Bashi. Everyone, Choni Bashi. Not Rashi. Choni Bashi, not Rashi. चोनी बाशी नाथ राशि जनाब ये भी याद हो गया बिल्कुल ही। क्या हाल है आपका? क्या हाल है? यूसुफ क्या हाल है? क्या हाल है? कैसे हो? इन अवर लैंग्वेज यू नो कैसे हो? हाउ आर यू? या हबीबी। बड़ा ज़बरदस्त जनाब कार वॉश हो रही है, देख सकते हैं जनाब। बड़ा नाइस किस्म ना क्लीन अप कर रहे हैं, बड़ा अप्रिशिएट कर रहे हैं सारे की बोट। थैंक यू सो मच ब्रदर। थैंक यू सो मच ब्रदर। दिस इज ला रहे जनाब तेज़ाब, जिसकी वजह से थोड़ा जो है ना सही साफ़ होना, टायर बिल्कुल एक ओके होना इसकी वजह से। तो बाकी मेरे ख्याल एक दिन है 100 तो गड्डियाँ पक्कियाँ मारने सन, क्योंकि हूँ इस टाइम तक सकने 5-6 गड्डियाँ तो वैसे ही खलतियाँ, वो भी अद्धे सन। इस साइड भी तक सकने जनाब ज़बरदस्त, बहुत ज़बरदस्त व्यू है जनाब। बाकी इंशाल्लाह करने हैं सिस्टम। अब इस टाइम असी पे करने हैं भाई ना कि यू हैव अ कार्ड, आई विल पे यू कैश ब्रदर। No problem. I have a card as well. Cash is good, man. It's up to you. I have a 10 pound. Yeah. So That's fine. do you have a cash? Yeah. Okay. मैं क्या जी भाई ना कि मैं देना 10 पाउंड तो वो मिगी दैसन चेंज
brother, Yes, you brother. put money in a fridge. Yes, Oh, brother. good man. That's £3, brother. Thank you so much. No problem. And nice to meet you, brother. It's the first time. What's your name? My name Just- is Ali. Just tell them, please Yeah. subscribe our channel and follow the, you know. You guys make sure subscribe this channel on YouTube for and this guy. He's a share lovely as guy. well, share as well, yeah. Share as well. Just share your location. Where is your location in this? This place Yeah. called White White Hart Park. White Hartford. Yeah. And is in a Derby Road. Yeah. Is a Derby Road, yeah? All right. All right, my brother. Okay, brother. Thank you so much and see you nice time. अच्छा जी जनाब फाइनली हो गया गड्डी बिल्कुल क्लियर था हूँ इंशाल्लाह मिलने हैं नेक्स्ट वीडियो नाल इसी तरह कोई इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मजे नहीं होगी इसे बनाया करसा इंशाल्लाह डेली गड्डी बड़ी नाइस कीती ने कुर्दिस्तान वाले कुर्दिस्तान ने इत्थे जनाब तकरीबन नहीं है ते काफ़ी सारियां शापां वो भी स्पेशल जड़ा ना वाशिंग नहीं स्पेशल जड़ियाँ गड्डियां ने वाशिंग ने सिस्टम आना वो समझो कि कुर्दिस्तान वाले को है तो बड़ी ज़बरदस्त गड्डी साफ़ करने तो रेट भी इन्हें मुनासिब 7 पाउंड लेस गड्डी साफ़ करने वेरी नाइस थैंक यू सो मच एंड सी यू द नेक्स्ट वीडियो अल्लाह हाफिज़